बहुत सारे साथियों के मन मना एक सवाल था कि भाई अमृतपाल सिंह खालसा को बाहर नहीं आने देगी ये सरकार सवाल बिल्कुल जायज है हम ये नहीं कहते झूठा सवाल उनके मन में एक भाई ने तो कमेंट भी कर दिया था कि यार दीपक जी तेरी भरोसा नहीं रहा तू बोला था पंद्रह जनवरी को बाहर आएगा बिल्कुल बोल रहा था भाई पंद्रह जनवरी को बाहर आएगा उसके बाद क्या हुआ वो आपने देखा नहीं क्या भगवंत मान गवाही देने की जगह दिल्ली भाग गया चुनाव प्रचार के अंदर और क्या हुआ जहां जहां भगवंत मान ने प्रचार किया वहां वहां पर सीट आ गया आम आदमी पार्टी वहां वहां पर सीट आ गया आम आदमी पार्टी आपको ना हर एक चीज के ऊपर ध्यान देना चाहिए अगर हम कोई बात बोल रहे हैं ना अब हमें बात नहीं बोलते मेरे भाई और जो 18 मार्च को अमृतपाल सिंह गिरी गिरी आई आई है है और उसके साथियों गिरी आए, वो तो होगी वो इसलिए होगी क्योंकि जो पहले एन एस लगाया गया था उसके बाद यूएपीए लगाया गया था वो दोनों का समय खत्म हो रहा है समय खत्म हो रहा है अब तो बस एक ही काम हो सकता है या तो ये भगवंता भूचड़ बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको या कुछ खा पी लेगा तो अलग चीज है देखो जी मेरे ऊपर अटैक कर दिया अमृतपाल ने तब तो अलग बात हो सकती है ये लगे हुआ है पुलिस अधिकारियों की बदली करने में पंजाब के अंदर भाई कितने अधिकारी बदली कर दिए ये हर उस अधिकारी को बदली करना चाहता जो सच बोलता है जो सच बोलता है, सच बोलता है ना हर उस अधिकारी को बदली करने में लगे हुआ लेकिन चाहे कितना कुछ भी कर ले फिर भी वो बाहर आएंगे बाहर आएंगे क्यों आएंगे किस लिए बोले इतने

सबसे पहले बात करते हैं अमृतपाल सिंह खालसा की उसके बाद करते हैं डोनाल्ड ट्रंप की बात ट्रंप ने जो नया झटका दिया है ना थोड़ी देर पहले ही दिया है एक मिनट ही हुए झटका दिए हुए एक मिनट हुई है इस झटके के बारे में बताएंगे पहले सुनो अमृतपाल सिंह खालसा के ऊपर बहुत साथी बोलते भाई ठीक है जो दिल से रिस्पेक्ट करते हैं वो तो बोल देते हैं भाई ठीक है दीपक भाजी तू सही कह रहा है भाई तेरे मुंह में घी सक मेरे भाई ऐसी बात नहीं होती ये कानूनी पचड़े हमने बहुत देखे हुए हैं पहले सच्चाई सुनाया करो बहुत पचड़े देखे हुए हैं अगर कुछ भाई बोलते हैं भाई गोबर खारिया को जवाब दे क्या जवाब दे उसको यार वो एक मरिया हुआ इंसान है चलती फिरती है वो वो मरिया हुआ इंसान है और वैसे भी अपना तो रिश्तेदार है यार यार थोड़ी बहुत रिस्पेक्ट करो यार। अगले ने अपनी इज्जत ही दे रखी है हमारे को और तो इससे ज्यादा क्या बोले इज्जत दे रखी हमारे को यार उसने अपनी तो हमारे को उसकी इज्जत करनी चाहिए ना उसकी रिस्पेक्ट करते हैं वो चाहे मेरे को खालिस्तानी बोल ले आतंकवादी बोल ले उसका सब माफ है क्योंकि बोलते हैं ना हरियाणा कहावत भी है भाई अगर आपने ना सुनी हो तो ठीक है ना गुड़ तो मीठा गाड़ा अरे भाई भतीजा प्यारा सब प्यारा साड़ा अब आप लोग समझदार हो आप लोग इसको समझ जाओगे अगर ना समझ पाओ तो अपने पास फोन कर लेना बता देंगे इस कहावत का मतलब क्या निकलता है यार सबसे प्यारा रिस्पेक्टफुली रिश्ता है यार वो हमारे को बोल सकता है वो हमारे को कुछ भी बोल सकता है हम उसका बुरा नहीं मानेंगे बिल्कुल भी बुरा नहीं मानेंगे हम उसका वो बोलता रहेगा क्योंकि उसके पास तो अभी एक काम हो रहा का है तो ना उसके है एक दो थोड़ी ना है। कोई पंद्रह बीस चैनल है उसके पंद्रह बीस चैनल है क्योंकि सबसे पहले तो मंडिया उनके दलालों के बीच में रहता था वो मंडियों के दलालों ने उसके हीरो बनाया था हीरो बनने के बाद उसने यूट्यूब चैनल बना लिए पंद्रह बीस और वो सब चल रहे हैं उसके बांग्लादेशी भाषा में इंग्लिश में हिंदी में फला में ढिका में हालांकि उसको आता जाता कुछ नहीं है अगर उसको पूछो ना तो फौज की एबीसीडी नहीं आती उसको सच्चाई ये है फौज की एबीसीडी भी नहीं आती उसको तो उसको क्या जवाब देना है? एक मरिया हुआ जंतु है वो जंतु है इंसान नहीं हो मेरी नजर में एक जंतु है वो उस जंतु को क्या बोलना वो जंतु है रिश्तेदार है भाई मजाक कर सकता है हम उसका बुरा नहीं मानते दिल से बताऊ ना तो भाई मैं तो बिल्कुल बुरा नहीं मानता उसकी बात तो का बिल्कुल बुरा नहीं मानता यार उसके साथ बहुत कुछ बीतते आप लोगों को नहीं पता है वो तो वो गुरदीप सिंह बताएगा ना जो उसने उसके साथ किया है चलो गुरदीप सिंह ने भाई मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज होता है आप लोगों को पता होना चाहिए वो एक मोहब्बत थी ये भी जरा जंग लड़ रहा है सिक्कों के खिलाफ जंग लड़ रहा ये इसको लड़ने दो तो। दूसरी तरफ ट्रंप फिर बार बार याद दिला रहा है ठीक है ना एक तरफ जहां अमेरिका एजेंसी यूएसएड की तरफ से भारत में की जाने वाली फंडिंग को लेकर हाल के दिनों में चौथी बार बयान दिया तो दूसरी तरफ भारत और चीन को अमेरिका की तरफ से पारस्परिक कर लगाने की नए सिरे से धमकी दी यही नहीं व्हाइट हाउस ने एक फैक्ट सीट जारी की है उसमें भी भारत और उन देशों की सूची में रखा गया है जो अमेरिका आयात पर बहुत ज्यादा सीमा शुल्क लगाते हैं भारत के आधिकारिक तौर पर राष्ट्रपति ट्रंप की तरफ से आ रही इन बयानों पर कोई टिप्पणी नहीं की है पता टिप्पणी क्यों नहीं की क्योंकि तुम्हारा पर गुरु गया था वहां हाँ आपको पता है बगैर अडानी, अडानी को राहत मिल जाएगी थोड़ी बहुत और अडानी पर जो सवाल पूछा गया था इसका चेहरा देखा था ना कैसा हो गया था तो ये अडानी को राहत दिलवाने के लिए अमरीका गया था वहां पर कोई राहत नहीं मिल पाई तो इसने सऊदी अरब के प्रिंस को बुला लिया प्रिंस साहब आप ही थोड़ी बहुत मदद कर दो अडानी साहब की अडानी डूब जाएगा तो मेरी तो किस्ती वैसे ही डूब जाएगी क्योंकि ये तो उस किश्ती का नाविक है जिसका कि अडानी मालिक है और अडानी की किस्ती में अगर छेद हो गया तो सबसे पहले फेकुनाथ डूबेगा फेकुनाथ डूबेगा अगर आपको ना पता हो तो क्योंकि यहाँ पे क्या हर लोगों को लगा रखा है काम के अंदर लगा रखा है बस ये देखो डंका बज रहा अबे घंटा बज रहा है आपको बार बार बता रहा हूँ मैं ये घंटा नाथ है इस घंटे नाथ का घंटा बजाया जा रहा है और सबसे बड़ा घंटा बजा रहा है अमरीका सबसे बड़ा घंटा बजा रहा है अमरीका वो तुम्हारी समझ में नहीं आने देता कैसे घंटा बजा रहा है वो ऐसे घंटा बजा रहा है अगर कल को कोई न्यूज आ गई कि भाई डोनाल्ड ट्रंप ने बोल बोलिया है अमृतपाल और बंदी सिंह रिया करो ये के कर देंगे गारंटी है इस बात की यह के कर देंगे ठीक है जी रिया करो ट्रंप थोड़ी छूट दे देगा मालिक को इसको जगत शेर अडानी को थोड़ी बहुत छूट दे देगा अब आप समझे असली खेल कहां पे है असली खेल है बंदी सिंह होगी आई के ऊपर शायद ही कोई पंजाब का जो, हो, जो, हो हो, जो है चाहे वो लहदा पंजाब हो चाहे अपना पंजाब हो पंजाब के जितने भी दि... लोग हैं ना चथेदार भाई जगतार सिंह वारा की दिल से रिस्पेक्ट करते हैं दिल से चाहे वो हरियाणा हो हरियाणा के लोग भी दिल से रिस्पेक्ट करते हैं भाई की दिल से उनको एक तरीके से आपने शायद मतलब आपने पीछे का इतिहास को पढ़ा होगा सिख हमेशा इतिहास बनाते हैं और ये चंगूमंगू है ना ये उस इतिहास को मिहास बनाने की कोशिश करते हैं लेकिन ये नहीं बना पाएंगे अमृतपाल सिंह बाहर आ रहे हैं भाई आपको पहले बता दिया था बाहर आ रहे हैं अगर अगर मैं किस लिए बोल रहा अगर ये जो भी है भंड जो भी बना रखा है पंजाब के अंदर बैठा रखा आप लोगों ने अगर इसने कोई नई नोटंकी ना की तो क्योंकि यह नचार है और नचार का काम क्या होता है आपको पता है नचार का काम होता है नोटंकी करना और ये नचार कोई ना कोई नोटंकी करने की सोचेगा पंजाब के लोगों को अपनी आंखें खुली रखनी चाहिए ये नचार कोई भी नोटंकी करता ना उसको उसी टाइम पर जवाब देना चाहिए ये नचार नहीं तो, नोटंकी करने के लिए तैयार हो गया है क्योंकि इसको दिल्ली से आदेश मिल चुका है आदेश मिल गया इसको दिल्ली से कि भाई अमृतपाल और उसके साथ दीवार आ रहे हैं कुछ भी कर ले तेरी कुर्सी जाने वाली है बोला सिर्फ तेरी कुर्सी नहीं जाएगी सभी की कुर्सियां जाएंगी सभी की कुर्सियां जाएंगी तो ये नचार भी तैयार हो गया है

हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आंखों वाहिगुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह